अल्लाम नाजरीन मैं अब्बास खान हूँ अब हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उम्मीद करता हैं आप ठीक होंगे आज के स्लाई व लाग में मैं कसूर में मौजूद हूँ दरबार हज़रत बाबा बुल्ले शाह के ऊपर अब बा बुल्ले शाह का जो नाम है वो किसी भी तारफ़ का मोहताज नहीं है आप लोग अक्सर उसको विजिट भी किया होगा मछले लोगों ने अगर किसी ने विज़िट नहीं किया तो उन्होंने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा तो आइए अब आप लेके ले चलते हैं अंदर दरबार में जी एक चीज़ मैं बाबा भुल्ले शाह के दरबार के बता दूँ जो कि मैंने हमेशा से नोट किया गए हम जब भी गए हैं तो यहाँ पर आपको कवाली ज़रूर सुनने को मिलेगी और कवाली सुन के ना इंसान की जिससे कहते ना कि रूह इन्ाइटनमेंट हो जाती है रूह को सुकून आता है ना वो एटलीस्ट मुझे तो फील होता है बाकी आप लोगों का मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि हर एक की अपनी चॉइस होती है तो ये बहर तो अभी हमें मैं आपको साथ थोड़ी सी हिस्ट्री बताता जाऊंगा कि इनका ताल्लुक कहाँ से था ये बाकी सारी क्या चीज़ें थी ਬਾ ਭੁੱਲਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਬੜਾ ਇਲਮ ਕੱਥਾ ਪਾ ਥੱਕੇ ਹੂੰ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਨਹੀਂ ਬੱਜ ਬੱਜ ਜਾਨਾ ਮੰਦਰ ਤੇ ਮੈਂ ਸੀਤਾ ਕਦੇ ਮਨ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਵੜਿਆ ਨਹੀਂ ਆਵੇ ਦੂ इनका जसल नाम था अब्दुल्ला शाह कादरी था और इनके जो पेरेंट्स थे ये बुखारा जो हमारा मौजूदा उजबेकिस्तान अज़ुदा है वहाँ से उन्हें तकरीबन तीन साढ़े तीन सौ साल कबल ब्रसगिर की तरफ हिजरत की थी लेकिन जो इनकी पैदाइश है वो सुबह मुल्तान के जो एक इलाका था उच शरीफ जो कि आजकल डिस्ट्रिक्ट बहावलपुर का हिस्सा है वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी और ये अरबी और फारसी के बहुत ही नामवर आलम थे और बाद में इन्होंने इब्तदाई तलीम अपनी हासिल की थी सॉरी वहाँ से उनके पेरेंट्स को किसी रीज़न की वजह से मूव करना पड़ा था और अपनी इब्तदाई तलीम हासिल करने के बाद लाहौर मूव हो गए थे शाह इनायत कादरी के पास बाद में इन्होंने सारी जो अपनी तालीम तरबियत है जो ज़्यादा वक्त है वो उन्हीं के साथ ही गुजारा था अब इनके जो वाल साहब थे शाह मोहम्मद वो बिल्कुल एक दरवेश टाइप इंसान थे अरबी फारसी और कुरान पाक उनको बहुत ज़्यादा अबूर था और कुछ आ, हमें जो हैं वो ये भी बताते हैं कि बाबा अबुल शाह ने जो बचपन में है अपने वो कुछ चरवाहे का काम भी करते रहे थे इनका इंतकाल सत्रह सौ में तकरीबन सतर साल की उम्र में हुआ था और इन्हें कसूर में ही दफन किया गया था क्योंकि इनकी ज़िंदगी का जो ज़्यादातर हिस्सा था वो कसूर में ही गुज़रा था और उनकी कब्र के ऊपर दरगाह बनाई गई थी लेकिन यहाँ पे एक चीज़ बड़ी एक आ, अजीब सी बात सुनती है सुनने को मिलती है कि उनका जनाजा जो है किसी ख्वाजा रहा ने पढ़ाया था इस बात में कोई सच्चाई नहीं है उनका जो ये बात ही ठीक है कि जो वहाँ उस टाइम के कुछ मुल्ला थे उन्होंने उनको गैर मुस्लिम करार दिया था और उन्होंने उसका नमाज़ जनाजा पढ़ाने से इनकार कर दिया कि जो लोग पढ़ाएंगे वो उनके ऊपर भी कुफिया फ़तवे लग गए थे लेकिन उनका जो नमाज जनाजा था वो जो तक की बहुत बड़ी शख्सियत थी काजी हाफिज सैयद जहैद हमदानी साहब उन्होंने पढ़ाया हुआ था ये एक चीज़ भी आप आ, कल अगस्त में क्लियर कर लें बाबे भले शाह जो हैं ये पंजाबी सूफी शायर थे और इनका जो दौरे था उसमें फरीदुद्दीन गन शक्कर सुल्तान बाहू सैद वारिस शाह जो कि हिर अनानजा जिनकी बहुत ज़्यादा मशहूर है और जो सिंधी हमारे सूफी शायर अब्दुलवाहाब थे जो कि अपने कलमी नाम जिनका वो सचल सरमस्त था और जी मीर तक की मीर जी उसी एरा के बहुत बड़े पंजाबी शायर थे इन्होंने पंजाबी में काफ़ी सारा काम किया लेकिन जो इनकी ज़्यादा फेमस थी वो काफ़ी है जैसा कि हमारी ख्वाजा गुलाम फ्री साई की काफ़ी मशहूर है जो कि पंजाबी और सिंधी शायरी दोनों में और सराइकी में भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती काफ़ी इनकी जो नॉलेज है उसको या कॉफ़ी है या इनको जो पोइट्री है काफ़ी लोगों ने अपने उसमें ऐड किया है जिसमें अपने गानों में या सॉरी इनको गाया है जिसमें नुसरत फ़तेह अली ख़ान हैं फरीद एज साहब में साल पठाने ख़ान हैं आपदा प्रवीन है सई तक हैं इन सब ने अपनी जो भी है आ, उनके गायकी उन्होंने इसमें शामिल किया है दिदार, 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 ला ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ بڑے ਇਲਮ ਕਥਾ ਪਾ ਥੱਕਿਓ ਕੰਧੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਨਹੀਂ ਬੱਜ ਬੱਜ ਜਾਨੇ ਮੰਦਰ ਤੇ ਮਸੀਤਾਂ ਕਦੇ ਮਨ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਵੜਿਆ ਨਹੀਂ ਐਵੇਂ ਦੂਤ ਸ਼ਤਾਨ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਬੇਦੀਦਾਰ ਟਿਕਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਲਾਹੂ ਅੱਲਾਹ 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 Tchau,